हेलो गाइस। अभी मैं अंडर वन रूप पे हूँ और देख रही हूँ क्या खरीदूँ। आज के यहाँ अलावा पे मैं रेमन लेने का सोच रहा हूँ, देख रहा हूँ कि कौन सा खरीदूँ। लास्ट पे मैंने गोस्ट पेपर ला दिया घर पे खाने के लिए और साथ में वाई वाई। ये देखो, मैं यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट कर रही हूँ गोस्ट पेपर रेमन का। लेट्स बिगिन। पहले मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया है, वहाँ पे रेमन ऐड कर दिया है और कुक कर रही हूँ। ये थोड़ा सा पानी गर्म हो चुका है यहाँ पे और ये रेडी ही होने वाली है। और मैंने पानी को फेंक दिया और यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ मसाले डाल के। अच्छे से मैं स्क्वीज कर रही हूँ। और अभी मैं मिक्स कर रही हूँ इसको। मिक्स मिक्स मिक्स। इसके बाद मैं खाने के लिए रेडी हो गई हूँ। एक साइड तरफ है वाई वाई और एक साइड तरफ है रेमन। दिस इज माय फर्स्ट बाइट of वाई वाई। Here goes my first bite of ghost pepper ramen। मैं खाती जा रही हूँ। ये गोस्ट पेपर रेमन बहुत स्पाइसी है, इसलिए मैं ज़्यादातर वाई वाई ही खा रही हूँ। वाओ, इट्स सो टेस्टी। टेस्टी है बट बहुत स्पाइसी है। अभी मेरा पसीना निकालना स्टार्ट हो गया है बिकॉज ऑफ स्पाइसी। मेरा हेयर मुझे बार बार डिस्टर्ब कर रहा है, वो इसलिए मैं बार बार हेयर को टच करते जा रही हूँ। सॉरी फॉर डैट। मेरा वाई वाई ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है, पर मैंने अभी तक रेमन नहीं खाया है। थोड़ा सा ही खाया है बिकॉज ये बहुत स्पाइसी है, उसका वजह से मैंने जूस पी लिया है। फिर से मैं वाई वाई खाने लगी हूँ। आप देख सकते हो मेरा कितना सारा पसीना आ चुका है अभी तक। मुझसे नहीं हो पा रहा था, पर मैं फिर भी गोस्ट पेपर खा रही हूँ रेमन। एज यू कैन सी मेरा लिप्स पूरा लाल होने लगा था। मैं खाने का पूरा कोशिश कर रही हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा रेस्ट ले रही हूँ बिकॉज ये बहुत स्पाइसी है।
burning, guys. It's so spicy. I'm going to die. So thank you guys for watching this video. I hope you like this video, and like, share, subscribe to my channel. Keep supporting me, guys, and happy Diwali to all my viewers.